Morning students, today we are discussing optical instrument. We have optical instrument that is microscope and telescope. So first of all, in microscope we will discuss simple microscope. Basically, what is the purpose of this simple microscope? It is used for observing magnified image of small objects. So it is used to get magnified view. So that's why it is called magnified glass, magnified lens. And the simple microscope, it produces virtual, erect and magnified image. Magnified image of an object at least distance of distinct prism. Is formed at least distance of distinct prism from the eye when it is held close to the lens. Now to get its concept, how the image will be formed, let me take a convex lens. All of you must draw the diagram simultaneously. It will give you more clarity. So take your pencil, scale along with and draw the diagram. So this is a lens, like this is optical center. Now here that we are taking object AB. This is placed on the principal axis. Now here magnified image will be formed as it produces virtual, erect and magnified image. This is only possible when object is placed between center of curvature, not center of curvature, this is optical center. This is optical center. When object is placed between optical center and focus point. So now here we require two minimum rays for formation of image. So first of all, we will take a ray parallel to principal axis. So what will happen, you will take that it will pass through the focus point. So this much is the focal distance, focal length. Correspondingly here also this point will lie. This will be equidistant from both the side. Now one ray will pass through it. So now you are drawing arrow lines, incident ray, and it is refracting, passing through the lens like it. Another ray of light which we are taking, let me take, it is passing from the optical center like this. Now here you can see that these rays are not meeting at any point. So it means they are not, their distance goes on increasing at this point. So it means if these are produced in the backward direction, then it may meet. It means it may give virtual image of the object AB. So I am producing it backward with the help of scale. And now this second line is also produced backward. They meet at a common point. So let this point, this common point is taken as a point where image is formed. So let this image form this A dash, B dash. This is on the principal axis. So here, this distance, this is taken as object distance and this is taken as image distance. So now on this basis we have to find magnifying power of this simple microscope. So first of all, we have drawn the diagram. This is not a different concept. So this is giving you virtual erect. This is represented by dotted line. Virtual image we will represent by the dotted line instead of solid line. Now on the basis of it, let me calculate magnifying power of this simple microscope. So first of all, we will define it. It is defined as the ratio of angle subtended by the image and object on the eye. Any ratio kis cheez ka, it is defined as the ratio of angles. Kaun kaun se angles? Angles subtended by image and angle subtended by object on the eye. When both object as well as image, these are at least distance of
distinct vision. So magnifying power is defined as the ratio of angles subtended by the image to the angles subtended by the object. Condition is when both object and image are placed at are at least distance of distinct vision. Least distance of distinct vision क्या होता है? यानी minimum distance जिस पर image formation हो सकती है. So now here let we are taking this is image is formed. Where the image is formed that will be at particular distance that can be taken as least distance of distinct vision. So let this angle is beta. अब देखिए object object हमारा यहाँ पर है. अब हम इसको कहाँ ले जाते हैं? एट लीस्ट डिस्टेंस ऑफ डिस्टिंक्ट विजन. यानी हम इमेजिन करते हैं, मान लो कि ये सी पॉइंट है, सी यहाँ लिया हुआ है, आप इसको ए डैश ले लीजिए. ए डैश भी हमने यूज़ किया हुआ है. लेट वी टेक इट एज ए वन, राइट? सो दिस पॉइंट इज ए वन. जस्ट टू टेक, जस्ट फॉर द सेक कि वी कैन टेक दैट इज ऑब्जेक्ट ए डैश बी वन विच इज टेकन पैरेलल टू इट. इट इज ऑल्सो सबटेंडिंग एन एंगल alpha, but it is placed at least distance of distinct vision. This angle is alpha. So once again I am repeating, it is defined as the ratio of angle subtended by image to the angle subtended by object when both are at least distance of distinct vision. It means if I can write it in the mathematical form, it is defined as the ratio of angle beta and alpha. These angles subtended are very small, so we can take it as tangent alpha is approximately equal to alpha and tangent beta is also approximately equal to beta. यानी बहुत small angles subtended. अब इनकी value निकालनी है तो सबसे पहले हमें alpha beta की value के लिए tangent alpha और tangent beta find out करना है. So here what will be tangent beta? तो tangent beta जब हमें निकालना है तो figure देखिए as in triangle a dash b dash c. अब चाहे ये बना रहा है बीटा एंगल या ए बी बना रहा है, तो यहाँ पर हम ये कहेंगे लेट वी टेक ट्राइंगल ए बी सी इंस्टेड ऑफ ए डैश बी डैश सी. हेयर इन ट्राइंगल ए बी सी टेंजेंट बीटा विल बी परपेंडिकुलर. परपेंडिकुलर है ए बी एंड बेस इज सी बी. परपेंडिकुलर इज ए बी एंड बेस इज सी बी. लाइकवाइज इन ट्राइंगल ए वन बी डैश सी एंगल सबटेंडेड इज एल्फा. तो अब हमें टेंजेंट एल्फा की वैल्यू निकालनी है, वो होगी ए वन बी डैश अपॉन सी बी डैश. देयरफॉर इन ट्राइंगल ए वन बी डैश सी टेंजेंट एल्फा विल बी ए वन बी डैश अपॉन सी बी डैश, राइट? नाउ दिस ए वन बी डैश ए वन बी डैश एक्चुअली किसके इक्वल है? इसकी लेंथ किसके इक्वल है? ऑब्जेक्ट लेंथ के इक्वल है. दिस इज इक्वल टू ए बी. तो हम ए वन बी डैश को ए बी ले लेते हैं. नाउ यू विल कम टू नो कि हमने यहाँ पर ए डैश बी डैश सी ट्राइंगल की जगह हमने प्रेफर किया था ए बी सी, ताकि ए बी आर्म दोनों में कॉमन होके कैंसिल आउट हो जाए. देखिए यहाँ पर टेंजेंट एल्फा हो जाएगा, दिस विल बी ए बी अपॉन सी बी डैश. अब टेंजेंट एल्फा और बीटा को हम यहाँ पे पुट करेंगे, क्योंकि टेंजेंट बीटा विल बी अप्रॉक्सीमेटली इक्वल टू बीटा, टेंजेंट एल्फा विल बी इक्वल टू एल्फा. सो एम की वैल्यू हो जाएगी यहाँ से, बीटा की वैल्यू है ए बी अपॉन सी बी एंड एल्फा की वैल्यू है दिस विल बी सी बी डैश अपॉन ए बी. जब डिनोमिनेटर में पुट करेंगे तो ये आ जाएगा सी बी डैश अपॉन सी बी. नाउ कमिंग टू साइन कन्वेंशन, सी बी डैश विल बी माइनस वी एंड सी बी विल बी माइनस यू. यू कैन चेक सी बी डैश इज माइनस वी, क्योंकि नेगेटिव साइड है, लेफ्ट साइड है, एंड सी बी इज माइनस यू. सो नाउ वट शुड बी द नेक्स्ट स्टेप? हमें मैग्नीफाइंग पावर निकालनी है, सो वी हैव टू फर्दर सिंप्लीफाई इट. वी नो एज दिस इज अ लेंस, सो लेंस फॉर्मूला इज वन बाय बी माइनस वन बाय यू इक्वल टू वन बाय एम. सो वी वट वी विल डू, मल्टीप्लाई बोथ साइड्स बाय वी. अब दोनों साइड्स हम वी से मल्टीप्लाई करते हैं, तो ये हो जाएगी वन माइनस वी बाय यू इक्वल टू वी बाय एफ. अब देखिए यहाँ पे v by u क्या है, यहाँ m मैग्नीफाइंग पावर, तो 1 माइनस m इज इक्वल टू v बाय f. सो यहाँ से
m क्या हो जाएगा, 1 माइनस v बाय f इक्वल टू m। अब देखिए एक्चुअली तो v क्या है, इमेज डिस्टेंस, पर कंडीशन क्या है, दिस मस्ट बी इक्वल टू लीस्ट डिस्टेंस ऑफ डिस्टिंक्टिविज्म एंड इट इज इक्वल टू माइनस टू। ये आपको ध्यान रखना है कि जब आप दोबारा वैल्यू यूज करते हैं तो यू विल यूज साइन कन्वेंशन। v इज इक्वल टू माइनस टू, तो m की वैल्यू क्या आ गई, 1 प्लस डी बाय एफ। इट मीन्स विद द हेल्प ऑफ सिंपल माइक्रोस्कोप व्हेन फाइनल इमेज इज फॉर्मड एट लीस्ट डिस्टेंस ऑफ डिस्टिंक्टिविज्म देन फॉर्मूला इज दिस वन। लर्न दिस फॉर्मूला directly, you can apply in numericals and different concepts. Now from here what you conclude, देखिए अगर हम यहाँ ये कहते हैं कि मान लो हम ऐसा convex lens use करते हैं जिसकी focal length ज़्यादा है, बहुत ज़्यादा बढ़ गई, तो correspondingly क्या होगा, magnifying power कम हो जाएगी, right? When the focal length of the lens we are taking is taken to be very large, so magnifying power will be decreasing, it will be less. Now, with the help of this simple microscope, let me take when final image is formed at infinity. तो अगर हम देखिए मान लो एक ऑब्जेक्ट है ए बी जिसकी हाइट है h। अब इसकी इमेज यानी नॉर्मल पर्सन व्हेन इट इज ऑब्जर्व बाय एनी पर्सन, तो इमेज कहाँ बनेगी, दैट विल बी एट लीस्ट डिस्टेंस ऑफ डिस्टिंक्टिविज्म। यानी सपोज आई से हम यहाँ से ऑब्जर्व कर रहे हैं तो करस्पॉन्डिंगली एक रे ऐसे आई और एक रे, यानी दोनों पॉइंट से जब इमेज फॉर्मेशन होगी दैट मीन्स एट दिस पॉइंट मिनिमम डिस्टेंस कितना होना चाहिए, लीस्ट डिस्टेंस ऑफ डिस्टिंक्टिविज्म। तो एंगल सबटेंडेड एट द आई कितना हो जाएगा, एल्फा। तो यहाँ से अगर हम टेंजेंट एल्फा लें, दिस इज इक्वल टू परपेंडिकुलर एच अपॉन बेस डी, जिसको हम कह सकते हैं कि एंगल सबटेंडेड इज टेकन टू बी वेरी स्मॉल, सो इट इज एच अपॉन डी। अब इसी ऑब्जेक्ट को जब हम कहाँ रखें, एक लेंस के थ्रू देखें, व्हेन वी हैव टू ऑब्टेन द इमेज एट इन्फिनिटी, तो हमने क्या किया, एक लेंस प्लेस किया। अब इमेज को इन्फिनिटी पर फॉर्म होने के लिए क्या ज़रूरी है, कि ऑब्जेक्ट को हम कहाँ रखते हैं, फोकस पॉइंट पर। ऑब्जेक्ट इज प्लेस्ड एट द फोकस पॉइंट, तो क्या होगा, वन पैरेलल रे इट विल, so this is f, so this will also be f, it will pass through the focus point, and another ray this will also pass through this optical center, aur is tarike se jab ye dono rays pass karengi to ye rays exactly ek dusre ke parallel honge, jab aap isko scale se milayenge to bilkul parallel hogi। And once again I am drawing it so that there will be no confusion, exactly it should be parallel when you will draw it with the scale and distances are taken to be identical, then in that particular case you can see here this is a ray which I have drawn, this is a parallel ray, jab ye pass kar rahi hai focus se aur optical center se jab pass kar rahi hai it is going straight, yani image kahan ban rahi hai, infinity। So here this is the height of object and the image is formed at infinity, so this distance is f, and now this beta is the angle subtended at the eye, यानी by the image, you can say beta is the angle subtended by the image। यहाँ क्या था, alpha था angle subtended by the, this was angle subtended by the object, this is angle subtended by the image। तो beta को अगर हमें निकालना हो, this will be equal to perpendicular h upon f, let it be equation 2। अब मैग्नीफाइंग पावर क्या है, बीटा अपॉन एल्फा, यानी एच अपॉन एफ डिवाइड बाय एच अपॉन डी। तो अब आप सॉल्व कीजिए क्या हो जाएगा, डी अपॉन एफ। इट मींस व्हाट इज द डिफरेंस, जब फाइनल इमेज इन्फिनिटी पे बन रही है तो मैग्नीफाइंग पावर का फॉर्मूला है डी अपॉन एफ, जबकि व्हेन इट इज फॉर्मड एट लीस्ट डिस्टेंस ऑफ डिस्टिंक्टिविज्म देन क्या डिफरेंस है, 1 प्लस डी अपॉन। In both the ways, you have to learn how to find magnifying power. Now, after this, next we are discussing compound microscope. Compound microscope, it is not consisting of single lens, it consisting of two lens. जिसमें एक lens हम लेते हैं objective lens, यानी lens that is near to object, and another is eye lens. Eye lens कौन सा होगा, जो eye की तरफ होगा, and within a tube these two lens are fixed and the distance between these two lens can be adjusted by rack and pinion arrangement।
One of the very important point that you have to learn here, as objective lens which we are using here, that should be having small focal length. Its focal length should be small, hence its aperture should also be small. Whereas eye lens having moderate focal length. यानी ऑब्जेक्टिव से तो ज़्यादा है लेकिन बहुत ज़्यादा भी नहीं होगी. मॉडरेट फोकल लेंथ एंड लार्ज एपर्चर, ये दो कंडीशन हमें ध्यान रखनी है. कंपाउंड माइक्रोस्कोप में ऑब्जेक्टिव लेंस, यानी जो लेंस ऑब्जेक्ट की तरफ है उसकी फोकल लेंथ एंड एपर्चर दोनों ही स्मॉल हैं, और जो लेंस आई इस जो हम इसको कहेंगे आई की तरफ है, यानी जहाँ से ऑब्जर्वर देख रहा है उस लेंस को हम आई लेंस कहते हैं. तो दैट इज़ हैविंग मॉडरेट फोकल लेंथ एंड लार्ज एपर्चर. So when we have to draw the diagram, तो यहाँ पर two cases रहेंगे. First case which I am taking, when final image is formed at least distance of distinct vision. So in that particular case, we will first of all draw first lens. This lens is L1. This is objective lens. Although it consisting of two lens, eye lens and objective lens, लेकिन पहले हम first lens की वजह से उसकी corresponding हम diagram complete करेंगे. After that we will draw the position of second lens. अब देखिए सबसे पहले, now let this is center of curvature and this is optical center, not center of curvature. कई बार C symbol होता है इसीलिए confusion होता है बोलने में. C is taken as here optical center. Now let we are placing an object here. This is A B and it is placed after F0, focus point of this objective lens. So now for it, first of all you will draw a line parallel to principal axis. बेटा आप लोग भी अपना notebook में scale and pencil लेके साथ साथ इसको बनाइए, और इसको छोटे space में नहीं बनाना है. You have to draw it in a more space. देख रहे हैं मैंने यहाँ पर शीट को टेढ़ा कर दिया है ताकि आपको स्पेस पूरा रहे, और इसको ध्यान से बनाइए. तो फर्स्ट रे जो पैरेलल टू प्रिंसिपल एक्सिस है, इट विल पास थ्रू फोकस पॉइंट. तो फोकस पॉइंट अप्रोक्सीमेटली इधर होगा, तो इट विल पास थ्रू फोकस पॉइंट. तो यहाँ से हमने इसको F0 से पास की, तो ये आपकी रिफ्रैक्टेड रे है. अनदर रे इज पासिंग थ्रू दिस ऑप्टिकल सेंटर सी. So this is going straight and these two rays are intersecting at a point. So here you can see that this is the inverted image formed by objective lens, right? So first part objective lens से क्या किया है कि हमने simple diagram बनाया है कि object आपका कहाँ placed है, between F and 2F. तो in last inverted image will be formed on the opposite side. This is real inverted image. अब आता है next part जिसमें आपको आई लेंस ड्रॉ करना है. अब आई लेंस हमें इस तरीके से ड्रॉ करना है कि एक तो उसका साइज इससे बड़ा होगा, एपर्चर भी ज़्यादा है, फोकल लेंथ इसके कंपेरिजिटिवली ज़्यादा रहेगी, और उसका फोकस पॉइंट कहाँ होगा, फोकस पॉइंट हमारा यहाँ पे कहीं होगा. क्यों होगा ऐसा, क्योंकि फाइनल इमेज कहाँ बनेगी, लीस्ट डिस्टेंस ऑफ डिस्टिंक्ट विजन, यानी इमेज कहाँ बनेगी, इसी साइड. इट मीन्स जो सेकेंड लेंस अब हम ड्रॉ करेंगे उसके लिए ये ए डैश बी डैश क्या ट्रीट होगा, एक ऑब्जेक्ट ट्रीट होगा. देखिए कैसे, आई एम ड्रॉइंग हेयर अ लेंस, आई हैव ड्रॉन हेयर, लेट इट सेंटर ऑफ दिस ऑप्टिकल सेंटर इज सी डैश. सो नाउ सबसे पहले अब हमें क्या करना है, इसकी फोकल लेंथ लेनी है. तो फोकल लेंथ यहाँ से बेशक आप स्केल से मेजर करके ले सकते हैं, नहीं तो आप रफली भी ले सकते हैं. इट इज़ मैंने यहाँ से लिया है ऑलमोस्ट 3 सेंटीमीटर, और इधर से भी हमने ले लिया ऑलमोस्ट 3 सेंटीमीटर. तो ये सिर्फ ड्रॉ करते टाइम आपको ध्यान रखना है ताकि इसमें रे डायग्राम बनाने में आपको दिक्कत ना आए, क्योंकि यहीं इसी पॉइंट पे हमारे डायग्राम में गड़बड़ हो जाती है. अब ये जो रे पैरेलल है ये कहाँ से पास करेगी, इट विल पास थ्रू द फोकस पॉइंट, इट बी एफ ई. ठीक है, ये रे इधर थी. अब जो दूसरी रे होगी ये देखो यहाँ पे, ये कहाँ से जाएगी, ऑप्टिकल सेंटर से. अब आप देख रहे हो इन दोनों के बीच का डिस्टेंस इंक्रीज हो रहा है, इन दोनों के बीच में पैरेलल नहीं है ये दोनों रेस का डिस्टेंस इंक्रीज हो रहा है. इसका मतलब ये आगे तो कहीं मिलेगी नहीं, ऑब्जर्वर यहाँ से कहीं से देख रहे हैं. तो उसके लिए क्या होगा, दीज टू रेज आर प्रोड्यूस्ड इन द बैकवर्ड डायरेक्शन.
जब तक ये दोनों मीट नहीं कर जाती है, इतना हम इसे बैकवर्ड डायरेक्शन में प्रोड्यूस करते हैं. ऑल यू हैव टू डू विद द हेल्प ऑफ स्कीम, जिस पर्टिकुलर पॉइंट पर ये दोनों बैकवर्ड डायरेक्शन में मीट करते हैं एग्जैक्टली उसी पॉइंट पर आपकी ये क्या बनी, इमेज, जिसको हमने नेम दिया बी डबल डैश ए डबल डैश. बेटा डायग्राम बहुत ध्यान से बनाना है, इसमें सारा कॉन्सेप्ट ही डायग्राम का है. सबसे पहले मैं एक चीज़ बताऊँ आपको कि आपको इसमें दिस इज़ लेबलिंग ऑफ लेंसेज मस्ट बी डन. दिस इज़ लेंस L2, दिस इज़ लेंस L1, दिस इज़ ऑब्जेक्टिव लेंस, दिस इज़ आई लेंस. नाउ ऑब्जेक्ट इज़ प्लेस्ड हेयर बियॉन्ड F0 एंड हेयर इन दिस केस, यानी हम ये कह सकते हैं कि रैक एंड पिनन. रैक एंड पिनन माने जैसे कि मान लो एक ट्यूब है, इसमें यहाँ एक अरेंजमेंट होगा जिसकी वजह से मान लो यहाँ अगर ऑब्जेक्टिव लेंस है और यहाँ आई लेंस है तो उसकी वजह से हम इन दोनों का डिस्टेंस चेंज कर सकते हैं. तो यानी कि ये जो डिस्टेंस है जो ये डिसाइड करता है कि ये ऑब्जेक्ट कहाँ लाई कर रहा है, यानी इट इज़ लाइंग बिटवीन ऑप्टिकल सेंटर एंड फोकस पॉइंट ऑफ दिस आई लेंस, तो ये डिस्टेंस हम एडजस्ट करते हैं रैक एंड पिन एन अरेंजमेंट से. सो ये इसका डायग्राम है. इसको आप एक बार वीडियो पॉज करके आप इसको दोबारा से बनाकर देखिए. अगर आपसे सही नहीं बना है तो वंस अगेन ट्राई इट विद द हेल्प ऑफ स्केल एंड पेंसिल, क्योंकि फर्स्ट टाइम आप ड्रॉ करेंगे देयर मे बी चांसेज ऑफ मिस्टेक. अब नेक्स्ट स्टेप हमारा क्या होगा, इसी डायग्राम से हमें क्या निकालना होगा, मैग्नीफाइंग पावर. सो वी विल फाइंड इट्स फॉर्मूला फॉर मैग्नीफाइंग पावर. अब देखिए मैग्नीफाइंग पावर के लिए हमें सामने ये डायग्राम जरूर नजर आना चाहिए. तो सबसे पहले मैं यहाँ लेबलिंग करूँगी ऑब्जेक्ट डिस्टेंस इमेज डिस्टेंस. तो आप देखिए ऑब्जेक्ट डिस्टेंस, यहाँ पर ये ऑब्जेक्ट ए बी, इसका डिस्टेंस हम मेजर कर रहे हैं ऑब्जेक्टिव लेंस से, लेट इट बी डिनोटेड बाय यू. सिमिलरली लेट इट बी यू नॉट ले लेते हैं क्योंकि ऑब्जेक्ट इज प्लेस्ड एट अ डिस्टेंस यू नॉट, यू कैन रिप्रेजेंट इट लाइक दिस. अब हम यहाँ पर देख रहे हैं ये फाइनल इमेज कहाँ बन रही है, एट लीस्ट डिस्टेंस ऑफ डिस्टिंक्ट विजन फ्रॉम द आई, यानी यहाँ एक्चुअली हम ये एज्यूम करते हैं कि आई इज क्लोजर टू द लेंस एंड दिस डिस्टेंस इज कैपिटल डी यूज़ कीजिए, स्मॉल डी यूज़ कीजिए, इट विल नॉट मेक एनी डिफरेंस. नाउ अनदर इम्पॉर्टेंट पॉइंट, जब हमें इसकी मैग्नीफाइंग पावर डिफाइन करनी है तो एक पॉइंट हमें पता होना चाहिए जो हमने सिंपल माइक्रोस्कोप में भी डिफाइन किया था. देन हाउ कैन वी डिफाइन दिस पावर, मैग्नीफाइंग पावर ऑफ कंपाउंड माइक्रोस्कोप, इट इज़ डिफाइंड एज द रेशियो ऑफ, किसका रेशियो है, एंगल्स का, कौन कौन से एंगल का, रेशियो ऑफ एंगल्स सबटेंडेड एट द आई बाय दिस फाइनल इमेज. फाइनल इमेज आई पर जितना एंगल बनाती है टू द एंगल्स सबटेंडेड फ्रॉम द आई बाय द ऑब्जेक्ट, यानी ये ऑब्जेक्ट आई पर कितना एंगल बनाती है, कंडीशन क्या है, बोथ व्हेन बोथ फाइनल इमेज एंड ऑब्जेक्ट आर सिचुएटेड एट लीस्ट डिस्टेंस ऑफ डिस्टिंक्ट विजन, यानी फाइनल इमेज तो लीस्ट डिस्टेंस पर ही बन रही है लेकिन ये ऑब्जेक्ट भी इसी डिस्टेंस पे होना चाहिए. आई एम रिपीटिंग इट, लिसन इट वेरी केयरफुली. मैग्नीफाइंग पावर इज डिफाइंड एज द रेशियो ऑफ एंगल्स सबटेंडेड एट द आई बाय फाइनल इमेज टू द एंगल्स सबटेंडेड बाय द ऑब्जेक्ट एट द आई व्हेन बोथ आर एट लीस्ट डिस्टेंस ऑफ डिस्टिंक्ट विजन. तो उसको करने के लिए हम सबसे पहले क्या करेंगे, जैसे पिछले डायग्राम में माइक्रोस्कोप में सिंपल माइक्रोस्कोप में हमने इसकी पैरेलल एक लाइन ड्रॉ की थी, यहाँ भी हम क्या करेंगे, ए बी के पैरेलल एक यहाँ पर एक लाइन ड्रॉ करेंगे. लेट दिस पॉइंट वी आर टेकिंग इट एज A1 वी हैव नॉट यूज्ड एनीवेयर, तो A1 रखा है. अब देखिए ये फाइनल इमेज है, फाइनल इमेज यहाँ पर कितना एंगल बना रही है, बीटा. तो देखिए ऑब्जेक्ट लीस्ट डिस्टेंस पर आ गया, ये हमने सिर्फ इसको एक्सट्रापोलेट किया यहाँ पर सो दैट इट इज़ एट द सेम डिस्टेंस. अब इसको हमने डॉटेड लाइन से ड्रॉ करना है, ज्वाइन करना है, नॉट ड्रॉ, ज्वाइन करने के बाद ये वाला एंगल कितना हो गया, अल्फा. सो मीन्स नाउ मैग्नीफाइंग पावर इज टेकन एज द रेशियो ऑफ एंगल सबटेंडेड बाय फाइनल इमेज बीटा टू द एंगल सबटेंडेड बाय ऑब्जेक्ट that is attending alpha when both image and object are at least distance of distinct vision from the eye. I hope this definition and this mathematical part is clear to you. अब हमें beta और alpha की value निकालने के लिए हमें क्या find out करना पड़ेगा, tangent beta and tangent alpha. तो now what should be our next step, अब हम यहाँ से इसको use करेंगे tangent beta और tangent alpha की value निकालने के लिए. तो watch the steps carefully.
अब देखिए इसको करते टाइम डायग्राम जो आपने बनाया है बिल्कुल उसको सामने रखिए, क्योंकि उसके पॉइंट्स मैं यहाँ पर बताती जाऊँगी। अब उस डायग्राम के अकॉर्डिंग सबसे पहले हम ट्राइंगल लेते हैं, ट्राइंगल ए डबल डैश बी डबल डैश सी डैश। तो इस ट्राइंगल में ए डबल डैश बी डबल डैश सी डैश में, क्योंकि ये फाइनल इमेज एंगल बना रही है, तो यहाँ एंगल है टेंजेंट बीटा, और ये क्या इक्वल होगा, परपेंडिकुलर अपॉन बेस। तो परपेंडिकुलर होगा ए डबल डैश बी डबल डैश अपॉन सी डैश बी डबल डैश। सो सी इन दिस फिगर ए डबल डैश बी डबल डैश सी डैश, बीटा इज द एंगल, तो टेंजेंट बीटा क्या होगा, ए डबल डैश बी डबल डैश डिवाइड बाय सी बी डबल डैश। ठीक है, अब ऐसे ही हमें टेंजेंट अल्फा निकालनी है, तो क्या होगा, इन ट्राइंगल ए वन बी डबल डैश सी डैश, ये परपेंडिकुलर ए वन बी डबल डैश अपॉन सी बी डैश, यहाँ से यही होगा परपेंडिकुलर अपॉन बेस। नाउ आई एम राइटिंग दिस स्टेप, सो हेयर इन ट्राइंगल दिस इज योर ए वन, दिस इज योर ए वन, ए वन वी हैव टेकन ए डैश, जस्ट ए मिनट, इट इज़ नॉट ए डैश इट इज़ ए वन, बिकॉज ए डैश बी डैश हमने इंटरमीडिएट इमेज के लिए लिया था, ए वन बी डबल डैश सी डैश। तो यहाँ से टेंजेंट एल्फा क्या आ जाएगा, ए वन बी डबल डैश डिवाइड बाय सी डैश बी डबल डैश, राइट। अब देखिए दोनों में ही डिनोमिनेटर फैक्टर सेम है, तो मैग्नीफाइंग पावर दैट इज इक्वल टू बीटा अपॉन अल्फा, जब हम वैल्यू के पुट करेंगे तो यहाँ से डिनोमिनेटर वाला फैक्टर जो कि कॉमन है वो दोनों में ही कैंसिल हो जाएगा। मैंने वो स्टेप नहीं दिखाया, दिस डिवाइड बाय दिस करेंगे तो डिनोमिनेटर फैक्टर विल बी कैंसिल आउट। अब यहाँ देखिए ए वन बी डबल डैश फिगर में देखिए किसके हमने किसके पैरेलल लाइन ड्रॉ की थी, हमने ए बी के पैरेलल ड्रॉ की थी, यानी इक्वल लेंथ है इसके। तो यहाँ से हम इस रिजल्ट को यहाँ यूज़ करेंगे, एम विल बी इक्वल टू ए डबल डैश बी डबल डैश अपॉन ए बी। देखिए इस फिगर में, देखिए यहाँ पर इस फिगर में ए वन बी डबल डैश किसके इक्वल है, ए बी के इक्वल है, तो यानी हम इसको जब रिप्लेस करते हैं देन वी आर गेटिंग मैग्नीफाइंग फॉर्मूला दैट इज ए डबल डैश बी डबल डैश अपॉन ए बी। आई होप यहाँ तक आपको क्लियर हो गया। अब आपको मेन पॉइंट पे आना है। अब देखिए यहाँ पर हमें मैग्नीफाइंग पावर निकालनी है जिसमें ऑब्जेक्टिव लेंस भी और आई लेंस भी, यानी दो लेंस है, तो दो लेंस की मैग्नीफाइंग पावर का कॉम्बिनेशन है। तो नेक्स्ट स्टेप सॉल्व करने के लिए हम क्या करते हैं, यहाँ पर जो एक इंटरमीडिएट इमेज बनी है यानी ए डैश बी डैश, उससे मल्टीप्लाई और फिर से ही डिवाइड कर देते हैं। ए डैश बी डैश से मल्टीप्लाई किया, ए डैश बी डैश से डिवाइड किया, तो ये हो गया ए डबल डैश बी डबल डैश अपॉन ए डैश बी डैश, जिसको हमने रीअरेंज किया ए डैश बी डैश अपॉन दिस ए बी। ठीक है, अब देखिए इस फिगर में देखिए अकॉर्डिंग टू दिस, देखिए ध्यान से जो हमने रिटर्न पार्ट किया है, हमने क्या कहा है, मैग्नीफाइंग पावर क्या आ गई, ए डबल डैश बी डबल डैश अपॉन ए डैश बी डैश, ए डबल डैश बी डबल डैश अपॉन ए डैश बी डैश, और दूसरा कॉम्बिनेशन क्या आ गया, ए डैश बी डैश अपॉन ए बी। तो बेटा अब देखिए मैग्नीफाइंग पावर बेसिकली क्या है, दिस इज़ टेकन एज द रेशियो ऑफ हाइट ऑफ इमेज टू हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट। तो ये है हाइट ऑफ इमेज, यानी इस लेंस के लिए, आई लेंस के लिए ये इमेज है और ये ऑब्जेक्ट है, और ऑब्जेक्टिव लेंस के लिए ये ऑब्जेक्ट है और ये इमेज है। तो अगर हम यहाँ लें एम नॉट क्या होगा, एम नॉट होगा ए डैश बी डैश अपॉन ए बी, और एम ई क्या होगा, ये होगा ए डबल डैश बी डबल डैश अपॉन ए डैश बी डैश। देखिए कोई नया कॉन्सेप्ट नहीं है, यहाँ सिंपली हम ले रहे हैं मैग्नीफाइंग पावर ऑफ ऑब्जेक्टिव लेंस एंड आई लेंस, ये फॉर्मूला क्या होता है, एच डैश अपॉन एच, दोनों में हम वही ले रहे हैं। नाउ वी विल यूज दिस फॉर्मूला इन द मेन रिजल्ट विच वी हैव ऑब्टेंड। सो नाउ एम इज एम नॉट, दिस इज एम ई इंटू एम नॉट। अगर आपको ध्यान हो पिछले वीडियोज में हमने डिस्कस किया था कि इफ़ यू हैव नंबर ऑफ लेंसेज सो मैग्नीफाइंग पावर इज प्रोडक्ट ऑफ द इंडिपेंडेंट इंडिविजुअल मैग्नीफाइंग पावर ऑफ द लीनियर मैग्नीफिकेशन ऑफ नंबर ऑफ लेंसेज।
जब हमने कॉम्बिनेशन ऑफ लेंसेज किया था जिसमें हमने पावर का भी रिजल्ट लिया था, वहाँ हमने एक रिजल्ट लिया था कि अगर हमारे पास बहुत सारे लेंसेज कॉम्बिनेशन में हैं तो मैग्निफिकेशन कम्बाइंड जब हम निकालते हैं दैट इज़ M1 इंटू M2 अप टू सो ऑन। तो यहाँ हमारे पास टू लेंसेज हैं तो डायरेक्टली देखिए वही रिजल्ट हमारे पास यूज हो गए। अब देखिए आई लेंस की मैग्नीफाइंग पावर, ऑब्जेक्टिव लेंस की मैग्नीफाइंग पावर। अब इसका स्टैंडर्ड फार्मूला क्या होगा? मैग्नीफाइंग पावर या लीनियर मैग्नीफिकेशन ऑफ ऑब्जेक्टिव लेंस विल बी वी नॉट अपॉन माइनस यू नॉट। कैसे होगा देखिए बेटा, यहाँ पे इस फिगर में देखिए अकॉर्डिंग टू इट। अब यहाँ पर आपका ध्यान कहाँ पर होगा? सिर्फ ये वाला और ये वाली इमेज, ये ऑब्जेक्ट, ये इमेज, ये वाला सेकेंड पार्ट है। लेट मी जस्ट इग्नोर दैट फॉर दिस पॉइंट। अब मैग्नीफाइंग पावर जब हमें लेनी है तो क्या होगा? दिस विल बी इक्वल टू, यानी एक्चुअली ये जो डिस्टेंस होगा यानी सी से लेके ए डैश तक का जो डिस्टेंस है वो हो गया इमेज, यानी इमेज डिस्टेंस फॉर ऑब्जेक्टिव लेंस जो पॉजिटिव है। और यू नॉट क्या है? जो कि लेफ्ट में है। ऑब्जेक्ट कहाँ है? लेफ्ट में है। तो ये वाला मेजरमेंट नेगेटिव होगा। तो मैग्नीफाइंग पावर ऑफ ऑब्जेक्टिव लेंस यानी लीनियर मैग्नीफिकेशन ऑफ ऑब्जेक्टिव लेंस क्या हो गया? वी नॉट अपॉन माइनस यू नॉट। ठीक है, वही मैंने लिखा है। अब मैग्नीफाइंग पावर ऑफ दिस आई लेंस, अब अगर हम सिर्फ ये केस लें, ये केस आपको देखिए देखने पर ऐसा लग रहा है कि आपका ये वही वाला केस है जो हमने सिंपल माइक्रोस्कोप का किया है, एट लीस्ट डिस्टेंस ऑफ डिस्टिंक्ट विजन। ऑब्जेक्ट हमने यहाँ लिया है और इमेज आपकी वर्चुअल इरेक्ट एंड मैग्नीफाइड इमेज बन रही है। तो यानी ये जो केस है यहाँ हम मैग्नीफाइंग पावर जो ऑफ आई पीस जो लेंगे वो वहाँ कहाँ से लेंगे रिजल्ट इसका? ये रिजल्ट हम लेंगे सिंपल माइक्रोस्कोप के रिजल्ट से, व्हेन फाइनल इमेज इज फॉर्म्ड एट लीस्ट डिस्टेंस ऑफ डिस्टिंक्ट विजन। तो इस केस में ये लेंस, ये इसके लिए ऑब्जेक्ट, ये इमेज। तो अब इसमें आपके पास जो इमेज आएगी, मैग्नीफाइंग पावर ऑफ आई पीस विल बी 1 plus D by FE। तो आपके पास कंबाइन मैग्नीफाइंग पावर हो गई वी नॉट अपॉन माइनस यू नॉट 1 plus D by FE। सो दिस इज द मैग्नीफाइंग पावर ऑफ कंपाउंड माइक्रोस्कोप व्हेन फाइनल इमेज इज फॉर्म्ड एट लीस्ट डिस्टेंस ऑफ डिस्टिंक्ट विजन। आई होप दिस इज क्लियर। अब देखिए अगर हम इसके मैग्नीट्यूड की बात करें, सिंपली हम मैग्नीट्यूड लें तो यहाँ से नेगेटिव साइन ड्रॉप हो जाएगा। अब हम इसका एक स्पेशल केस लेते हैं। वो स्पेशल केस क्या है कि अगर हम ये कहते हैं, देखिए डायग्राम हमें बहुत ज़रूरी है, बार बार हमें इसी से कंपैरिजन करना है। हमने कहा है कि ऑब्जेक्ट फोकस पॉइंट के लेफ्ट में लाई करता है, चाहे बिल्कुल स्लाइट में लेफ्ट में लाई करे, चाहे 1 centimeter लाई करे, लेकिन दैट इज़ डिफरेंट। अब हम अप्रॉक्सीमेशन ले लेते हैं कि इफ ऑब्जेक्ट लाई क्लोज टू फोकस पॉइंट ऑफ ऑब्जेक्टिव लेंस, यानी एग्जैक्टली वेरी क्लोज है और इतना क्लोज है कि उनके बीच का डिस्टेंस नेग्लिजिबली स्मॉल है, तो हम क्या कह सकते हैं? दिस यू नॉट इक्वल टू सी बी विच इज अप्रॉक्सीमेटली इक्वल टू सी एफ नॉट, जो एक्चुअली किसके इक्वल हो जाएगा? एफ नॉट। ये कब लेंगे? ये एक स्पेशल केस हम ट्रीट कर रहे हैं कि जब ऑब्जेक्ट फोकस पॉइंट के बिल्कुल क्लोज है, इतना क्लोज कि ऑलमोस्ट वो डिस्टेंस ऑलमोस्ट 1 centimeter या उससे भी कम हो सकता है, तो हम उस डिस्टेंस को इग्नोर कर देते हैं, जस्ट इग्नोर कर रहे हैं। एक्चुअली वो डिस्टेंस है लेकिन सिंप्लीफिकेशन के लिए, एक स्पेशल केस के लिए हम इसको इग्नोर करते हैं। तो अगर ये पॉइंट बिल्कुल इसके पास होगा तो अप्रॉक्सीमेटली इसकी फोकल लेंथ के इक्वल हो जाएगा। अब देखिए जो इमेज बन रही है ए डैश बी डैश, इट इज़ फॉर्म्ड क्लोज टू आई लेंस। अब जब इस आई लेंस के क्लोज बन रही है, अगर हम ये कहते हैं कि देखिए हमने क्या कहा है कि यहाँ इस आई लेंस के लिए ये ऑब्जेक्ट है और ये कहाँ लाई कर रहा है? इसके ऑप्टिकल सेंटर और फोकस के बीच में। अब ये इतना क्लोज, यानी कि अगर ये यहाँ ना होके इसके बिल्कुल क्लोज होता, इतना क्लोज होता, सो क्लोज दैट वी नॉट इज अप्रॉक्सीमेटली इक्वल टू, यानी ये जो लेंथ हमारे पास है ये पॉइंट ऑलमोस्ट इसके सी डैश पर लाई करता, तो ये क्या हो जाता है? एक्चुअली इन दोनों लेंस के बीच का डिस्टेंस कितना होगा? लेंथ ऑफ द ट्यूब, भाई अगर एक ट्यूब है उसकी एक तरफ ऑब्जेक्टिव लेंस है दूसरी तरफ आई लेंस है, तो इसकी कंप्लीट लेंथ हम लेते हैं लेंथ ऑफ ट्यूब। तो अगर मैं ये कहती हूँ कि मान लो कि ये जो इमेज बनी है ऑब्जेक्टिव लेंस से, ये आई लेंस के बिल्कुल क्लोज है, इतने क्लोज है कि वी नॉट इज इक्वल टू, दिस इज इक्वल टू योर सी बी डैश, दिस इज इक्वल टू सी बी डैश विच इज इक्वल टू सी सी डैश, देन अप्रॉक्सीमेटली इक्वल टू लेंथ।
सिर्फ एक assumption है कि अगर ये इसके इतना क्लोज है, इतने क्लोज होने के बाद, यानी ये जो डिफरेंस है ये नेग्लिजिबली स्मॉल है, तो ये v नॉट किसके इक्वल हो गया, ऑलमोस्ट, यानी v नॉट एक्चुअली ये डिस्टेंस है, लेकिन ये इसके क्लोज होने की वजह से v नॉट वाला डिस्टेंस l के इक्वल हो जाएगा। तो यानी दो ये कंडीशन हमने ली, तो एक स्पेशल केस की तरह हम ले रहे हैं। तो अगर हम कह रहे हैं कि अंडर वन पर्टिकुलर कंडीशन व्हेन ऑब्जेक्ट लाइक क्लोज टू फोकस पॉइंट एंड इमेज इज फॉर्म्ड वेरी क्लोज टू आई लेंस, तो उस केस में हम वी नॉट को रिप्लेस करते हैं एल से एंड यू नॉट को रिप्लेस करेंगे एफ नॉट से। तो अगर हम सिर्फ मैग्नीट्यूड फॉर्म में ले रहे हैं तो यहाँ पर एल अपॉन एफ नॉट वन प्लस डी बाई एफ। तो ये फॉर्मूला भी हम कई जगह यूज़ करते हैं डायरेक्ट फॉर्म में, एल और एफ नॉट की फॉर्म में। सो नाउ यू हैव टू लर्न द फॉर्मूलाज। सो दैट्स ऑल फॉर टुडे। टुडे वी हैव डन ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट इन विच फर्स्ट वाज सिंपल माइक्रोस्कोप, जहाँ पर दो इमेज फॉर्मेशन हमने की थी। जब इमेज बनती है लीस्ट डिस्टेंस ऑफ डिस्टिंक्ट विजन पे, तब आपका फॉर्मूला मैग्नीफाइंग पावर का 1 प्लस डी बाई एफ ई। व्हेन फाइनल इमेज इज फॉर्म्ड एट इन्फिनिटी, तब फॉर्मूला आपका डिफरेंट है डी बाई एफ ई। कंपाउंड माइक्रोस्कोप में आपको मेन पॉइंट जो ध्यान रखने का है, पहले तो कि आई लेंस और ऑब्जेक्टिव लेंस आप देख रहे हैं। इन ऑब्जेक्टिव और आई लेंस में, ऑब्जेक्टिव लेंस स्मॉल फोकल लेंथ, स्मॉल अपर्चर, इट्स हैविंग लार्ज फोकल लेंथ, लार्ज अपर्चर, और उसके करस्पॉन्डिंग नाउ वी हैव कैलकुलेटेड मैग्नीफाइंग पावर। जो फॉर्मूला आता है आपके पास एल अपॉन एफ नॉट इंटू वन प्लस डी बाई एफ। दिस इज वन पर्टिकुलर केस फॉर द कंपाउंड माइक्रोस्कोप। There is one more case that we will discuss in my next video. So till then, give it a written practice. First of all, draw the diagram once or twice by watching the video and twice by without watching the video. Then only you will get confidence over the diagram. So draw the diagram twice at least. Thank you. Have a nice day.